साहित्य सदन में होली की तमाम शुभकामनाएं, बहुत सारी बधाइयां और होली का रंग आपके जीवन में एकदम अद्भुत रंग भरे, ये मेरी आकांक्षा है, मेरी आशा है और मेरी शुभकामना है। आप सब मेरे अतिथि हैं। वेब मीडिया की तरफ से ये कार्यक्रम आयोजित किया गया है। मैं इसमें मैं एक पार्टिसिपेंट, मैं आयोजक नहीं हूँ, और लेकिन भाभी जी ने मौका दिया तो आज यहाँ पर हम सब उपस्थित हुए हैं। आदरणीय डॉक्टर महेंद्र ठाकुर, कबीर बंधु, राजेंद्र सोनी जी, आदरणीय भारती जी, डॉक्टर सुधीर शर्मा, शकुंतला बहन, युक्ता राज जी, रामेश्वर जी, आदेश ठाकुर, मेरे मित्र राजशेखर, जिन्होंने यहाँ किसी भी मन जो पहली रचना सुनाई और जबरदस्त रचना थी वो, मैं उनको साधुवाद देता हूँ। और दिलीप वर्मा जी तो नई खोज है ही हम सबकी। यहाँ मेरे मित्र मनमोहन अग्रवाल भी बैठे हैं, जो कि इनसे भी हम सुनेंगे कि बहुत अच्छे शेर इनका बोलने का दफा सी, हमसे नाराज सी खफा सी, हमसे बेवजह रूठ कर गई हो, कि हमसे नाराज सी खफा सी, हमसे बेवजह रूठ कर गई हो, तो खत लिखी कभी बंधु जी। डॉक्टर साहब भाभी जी तो हमेशा रूठ के चली जाती है, तो मालूम है आपके बारे में। हमसे नाराज मैं बताता हूँ कि हमसे नाराज सी खफा सी, बेवजह रूठ कर गई हो तो खत लिखना, जुदाई का लंबा तन्हा सफर कट गया हो अगर हंसी, जुदाई का लंबा तन्हा सा सफर कट गया हो अगर हंसी तो खत लिखना, यह तो जानती हो बेहतर कि यूं किसी को भूल जाना आसान नहीं होता है इतना, अगर शर्माती हो सकुचाती हो तो खत लिखना, अगर शर्माती हो सकुचाती हो तो खत लिखना। मैं फिर से रिपीट करता हूँ कि हमसे नाराज सी खफा सी, हमसे रूठ कर गई हो, हमसे बेवजह रूठ कर गई हो तो खत लिखना, कि जुदाई का लंबा तन्हा सा सफर कट गया हो हंसी तो खत लिखना, यह तो जानती हो तुम बेहतर कि यूं किसी को भूल पाना आसान नहीं होता है इतना, तो खत लिखना, रुसवा हो इतनी यकीनन कि न लिखने की जिद में भूल गई हो लिखना, कि न लिखने की जिद में भूल गई हो लिखना, भूल जाओ अगर इस भूल को तो खत लिखना, क्या बात, भूल जाओ इस भूल को तो खत लिखना, हमारे साथ बीती बातें शोक शरारतें, प्रदीप भाई, हमारे साथ बीती बातें शोक शरारतें, आती हो याद अगर शर्माती हो बताने में, सच जाती हो कहने में तो खत क्या, हमारे साथ बीती शोक बातें एसएमएस करते हो मुझे मालूम, तो बीती बातें शोक शरारतें, आती हो याद अगर शर्माती हो बताने में तो खत लिखना, इस रूठने मनाने के दरमियां मिल गया हो कोई हंसी हम सफर, इस रूठने मनाने के दरमियां अगर मिल गया हो कोई हम हंसी हम सफर, घबराती हो सकुचाती हो फिर भी बताने में तो खत लिखना, क्या है ये आपके साथ इंटरव्यू, डॉक्टर बात करता हूँ, मनाने के दरमियां मिल गया हो कोई हंसी हम सफर, घबराती हो सकुचाती हो बताने में तो खत लिखना, तन्हाई काटे न कटे मेरे पास आ जाने को जी करे, दिल की धड़कने सताने लगे, बताने में फिर भी सकुचाती हो शर्माती हो तो खत लिखना, टेलीफोन मत करना, क्या बात। देखिए आजकल के लोग देख के गाना गाता है कि तुझमें मुझको रब दिखता, वो 50 साल के आदमी में 18 साल की लड़की में तो रब दिखेगा ही नहीं, तो ललिता पवार में खोज रब तो समझ में आए, अभी जा रहे वो अपना क्या बोलते हैं प्रेम चोपड़ा, गुलशन ग्रोवर, ऐसी लड़कियों में रब खोजने दौड़ते हैं, तो लोग इसको पटक पटक के मारते हैं कि ये रब खोजने निकला, वैसे वो अपना माधुरी दीक्षित अपना मतलब गाना गाते हैं, माधुरी दीक्षित मेरा प्रिया घर तेरे नहीं आएगा तो क्या पड़ोसी आएगा भैया, मेरा प्रिय घर आया राम जी मैं क्या करूँ। दिलीप वर्मा जी की रचना सुनी थी, ये तुम समा बांधो सात रंगों का, तो मैंने भी गजल लिखी है उसको सुनिए आप, क्योंकि रंगों का त्यौहार है सात रंगों का, कि तुम समा बांधो सात रंगों का, बैठ जाना बेटा तो सात रंगों का, कि तुम समा बांधो सात रंगों का, कि तुम्हारा आसमा भी हो सात रंगों का, कि सितारों से भर दो आज आसमा को, कि सितारों से भर दो आज आसमा को, कि तुम्हारा लहराता आंचल भी हो सात रंगों, क्या बात क्या बात, कि सितारों से भर दो आज, सितारों से भर दो आज आसमां को, कि तुम्हारा लहराता आंचल भी हो सात रंगों का, कि खुदा भी बनाकर जब नीचे देखता हो, कि खुदा भी बनाकर जब नीचे देखता होगा तो देखता होगा नायाब तोहफा सात रंगों का, ये मतलब वो है नहीं, ये व्यंग नहीं, नायाब तोहफा सात रंगों का, उसके एक तरफ जयप्रकाश,
एक तरफ जयप्रकाश उसके उसके एक तरफ सारी कायनात, एक तरफ सारी कायनात है, दूसरी तरफ है सपनों का संसार सात रंगों का, दूसरी तरफ है सपनों का संसार सात रंगों का। सौंदर्य है शक्ति की सदैव अनुचर, सौंदर्य से आप लोग का तो लेना था, सौंदर्य सदैव है शक्ति की अनुचर, रामधारी सिंह दिनकर जी ने कहा है, जयप्रकाश सुनो जरा ध्यान से, कि सौंदर्य शक्ति की सदैव है अनुचर, कि सौंदर्य है तेरा सात रंगों का, कि तुझ पर लिखा हर शेर है सात रंगों का, कि तुझ पर अब क्या गजल लिखूं क्या शेर लिखूं, कि तुझ पर लिखा गया हर शेर है सात रंगों का, तुझ पर लिखा गया हर शेर है सात रंगों का, आओ इतना है कुछ अलग सा, ये अपनों का मिजाज है कुछ अलग सा, ये दौरे जहां है कुछ अलग सा, अपनों का मिजाज है कुछ अलग सा, अकेला चला था आज भी अकेला हूँ, भीड़ में अब भी पाता हूँ मैं अपने आप को अलग थलग, भीड़ में अब भी पाता हूँ मैं अपने आप को अलग थलग सा, ये रिश्ते ये बंधन ये अपनों का माया जाल, ये रिश्ते ये बंधन ये अपनों का माया जाल, पर सबका हिसाब किताब है क्यों अलग अलग, ये रिश्ते ये बंधन ये सपनों का माया जाल, सबका हिसाब किताब है क्यों अलग अलग सा, आज लोग भी वही हैं दुनिया भी वही है, आज लोग भी वही हैं दुनिया भी वही है, फिर क्यों बनाया सबने अपना रास्ता अलग अलग सा, आज लोग भी वही बनाया अलग अलग सा, कि उपदेश तो सब देते हैं भला भी सब करते हैं, कि उपदेश तो सब देते हैं भला भी सब करते हैं, फिर क्यों ईशा को चढ़ाया सूली पे अलग अलग, कि उपदेश तो सब देते हैं भला भी सब करते हैं, फिर क्यों ईशा को सूली पे चढ़ाया अलग सा, कि जुए में तो सब हारते हैं सब कुछ, कि जुए में तो सब हारते हैं सब कुछ, फिर क्यों द्रौपदी का चीर हरण हुआ अलग सा, कि जुए में तो सब हारते हैं सब कुछ, क्यों द्रौपदी का चीर हरण हुआ अलग सा, मेरी मानो आडम्बर छोड़ो साथ आओ एक माहौल बनाए भोला सच्चा और अलग सा, बहुत भोला सच्चा और अलग सा। अमिताभ भाभी इधर मैं भी खड़ा हूँ, उधर ही देख, एक दिन मुरझा जाओ, जीना तो फूल बनके क्या जीना, एक दिन मुरझा जाओगे, जीना हो तो पत्थर बनके जियो, घर तराशे गए तो डॉक्टर महेंद्र ठाकुर नहीं बन पाओगे, घर तराशे गए तो खुदा बन जाओगे, घर तराशे गए तो खुदा बन जाओगे, ऊंचे स्थान पर स्थापित किए जाओगे, अमृत को पा जाओगे, और पीना हो तो अमृत क्या पीना, पीना हो तो अमृत क्या पीना, पीना हो तो विष को पियो, अगर पचा गए और जी गए तो महाकाल कहलाओ, पीना हो तो विष को पियो, जी गए और पचा गए तो महाकाल शिव कहलाओगे, उत्तम शिखर पर विराजे जाओगे, हिमालय जैसे शिखर पर विराजे जाओगे, और पीना हो तो मदिरा क्या पीना, शराबी कहलाओगे, जय प्रकाश की जय हो, एक दिन सड़क पे मारे जाओगे, पीना हो तो मदिरा क्या पीना, शराबी कहलाओगे, एक दिन सड़क पे मारे जाओगे, पीना हो तो गरीबों के आंसुओं को पियो, पीना हो तो गरीबों के आंसुओं को पियो, उनकी पीड़ा को पियो, पी गए और जी गए तो महात्मा गांधी बापू कहलाओगे, पी गए और जी गए तो महात्मा गांधी और बापू कहलाओगे, और खाना हो तो खाना क्या, खाना हो तो खाना क्या खाना, अपचन हो जाएगा गर्भ के साथ छींटे पड़ जाएंगे, अपचन हो जाएगा गर्भ के साथ छींटे पड़ जाएंगे, खाना हो तो पशुओं का चारा खाओ, खा गए पचा गए तो लालू कहलाओ, खाना हो तो पशुओं का चारा खाओ, खा गए और पचा गए तो लालू कहलाओगे, और बोलना तो हिंदी छत्तीसगढ़ी क्या बोलना मनमोहन, बोलना तो हिंदी छत्तीसगढ़ी क्या बोलना, गवैया कहलाओगे, बोलना तो हिंदी छत्तीसगढ़ी क्या बोलना, मेरे नाम की गुडविल पे, बोलना तो हिंदी और छत्तीसगढ़ी क्या बोलना, गवैया कहलाओगे, बोलना हो तो इटालियन बोलो अंग्रेजी बोलो, और सीख गए और जी गए तो सोनिया गांधी कहलाओ, सोनिया गांधी कहलाओ, मेरी तमाम शुभकामनाएं।